आपके जेन में हीरा मंडी आ जाती है पिंडी साजिश केस में फैज़ अहमद फैज़ यकीनी तौर पे इन्वॉल्व थे पाकिस्तान के अंदर फौजी आमरीत के ज़रिए एक सोशलिस्ट इनकलाब लाना चाह रहे वो कहता जाओ यार फिल्म छिलम देख के आ जाओ और रात को फिर वापस आ जाना hmm. आदाब दोस्तों सुखन में खुशा मदीब मैं हूँ वकास अजीज फैस अहमद फैज़ एक देव मालाई इस उर्दू शायरी का पाकिस्तानी सियासत का फोटी सेवन से पहले कायद आजम मोहम्मद अली जिना आफ्टर फोर्टी सेवन सियासतदानों में कोई हो ना हो लेकिन जो शख्सियत सबसे ज़्यादा डिस्कस की जाती है वह हैं फैज़ अहमद है फैज़ हमारे साथ जोजी साहब तशीफ तो रखते हैं आप गुजा छः साल से साहब फराश हैं लेकिन ये कॉन्टीन्यूस प्रोग्राम्स की एक तरतीब है जिसमें आपने वक्त दिया है हम आपके शुक्र गुज़ार हैं जी आपका शुक्रिया खुदा आपको सलामत रखिए आपकी सेहत कैसी है काफ़ी बीमार काफ़ी काफ़ी बीमार लग रही है मैं ये कहूँगा खुदा आपको सलामत रखिए फैज कहते हैं फैज का फैज है कहाँ है नहीं फैज साहब बुनियादी तौर पे एक एरेस्टोक्रेट उनका उठना बैठना उनके ताल्लुक सब कुछ उसमें एरेस्टोक्रेसी थी फैज साहब को मैंने बहुत आखिरी दफा जब देखा तो वो अपनी बेटी की एग्जीबिशन की नुमाइश में थे अलहमरा लाहौर में। इस्लामाबाद अच्छा पी एन सी फैजाबाद फैजाबाद में क्या था ये भी बताते हमें तो नहीं पता। फैजाबाद में एक था एक एग्जीबिशन का एक इदारा था अब वो नहीं है उस वक़्त था जब एटीज मैं एटीज में। एटीज में जब मैं इस्लामाबाद में आया तो मैंने देखा कि मैं और फैज साहब एक दूसरे से बीस कदम फासले पे खड़े और वो मुझे देख रहे हैं और मैं उनको देख रहा हूँ और वो मुसल मुझे देख रहे हैं गुस्से से ना इस उम्मीद के साथ के मैं आगे बढ़ूंगा और मैं ऐसा कहूंगा असला आपको ऐसा क्यों लगा कि वो ऐसे देख रहे मुझे निकाहें पढ़नी आती हैं अरे वाह यानी अपनी सताइश चाहते थे वो ये मशहूक आदमी थे हाँ मैंने कहा ना एरिस्टोक्रेसी यही एरिस्टोक्रेसी है सर हम तो वो हम नहीं तो मलांग और देहाती आदमी हैं पर हम तो ये कहेंगे मशहूक था या आशिक जी था? वो वो नहीं मैं आए मेरे पास आप गए मैं भी नहीं गया ओह आप भी एरिस्टोक्रेट हैं फिर इसका मतलब <laughs> <laughs> अच्छा आज फैज फेस्टिवल होता है उसमें फैज तो नहीं है अल्बता और बहुत कुछ है <स्थिया> देखें जैसे कि फैज हुआ हम तु... हुए तुम हुए के फैज हुए और साहिर भी हुआ या वो शायर हुआ जिसने ये नजम लिखी थी ऐ ग़म दिल क्या करूं हाय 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 ऐ वशते दिल क्या करूं अरे वाह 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 क्या नाम है उसका ये अजीम लोग थे ये बहुत अजीम लोग थे अपने बैठने उठने में अपने रवैयों में अपनी नरगसियत में ये सब इनके अंदर सब में नरगसीत एक मुश्तरका फैज़ अमंद फैज़ के अंदर नरग्सीत थी यकीनन थी वो क्यों ना आ गया है मेरे और मैं क्यों ना गया शायद मेरे अंदर भी नरगसीत है नसीत एक अलग चीज है मैं जो जानना चाह रहा हूँ मैं ये जानना चाह रहा हूँ हमारे सामने एक बुद्ध पेश किया जाता है कि फैज फैज़ यूँ सिगरेट पीते थे फैज़ औरतों को यूँ देखते थे फैज़ की आशिक औरतें थीं फैज़ जो है वो बातों को यूँ करते थे एल फैज़ के साथ उन्होंने ऐसे इश्क किया फैज़ ने जेल ऐसे काटी फैज़ जो है वो पिंडी साजिश <laughs> अच्छा अब पिंडी साजिश केश की जब बात आती है एक मिनट जी सवाल आपके सामने मैं रख रहा हूँ सवाल बहुत सख्त है और तारीख से जुड़ा हुआ है ये लोग समझेंगे कि ये राइटिस्ट आदमी बात करे लेकिन नहीं पिंडी साजिश केस क्या था पिंडी साजिश केस में फैज़ अहमद फैज़ यकीनी तौर पे इन्वॉल्व थे इसलिए इसलिए कि वो रशिया के साथ मिलके पाकिस्तान के अंदर फ़ौजी आमरीत के ज़रिए एक सोशलिस्ट इनकलाब लाना चाह रहे थे फौजी अमरीत के ज़रिए यस ये कैसे मुमकिन है इसलिए कि उन्होंने जो उनका जो लीडर था वो फौज का जरनेल था जो था अकबर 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 वाज द लीडर एंड ही वाज द आर्मी परसोनल यस फैसला उसके जो नज़रियात वो आर्मी यकीन नहीं यकीनन वो आर्मी पर्सनल नहीं था वो नज़रियात नहीं थे लेकिन वो पाकिस्तान के अंदर एक फौजी फौजी इकतदार के जरिए कम्युनिस्ट इनकलाबरपा करना चाह रहे थे तो ये कैसे मुमकिन है कि फौज के जरिए कम्युनिस्ट इनकलाब हो यही तो आइडियलिज्म था तो फैज के आइडियलिज्म कहाँ खड़ा होता है फैज का नजरिया इसके बाद कहाँ जाता है नहीं फ, देखो कोई आइडियलिज्म आइडियलिस्ट होना कोई गुना नहीं अच्छी बात है लेकिन फौज के जरिए ऐसा आइडियलिस्ट होना फिर क्वेश्चन मार्क पैदा करता है कि नहीं ये उनकी सोच थी जो कि गलत थी जो कि गलत थी फैज साहब उसके बराबरी के शिरकत दार थे और जो जो पायलट था उसका था नाम था जी एम डीन मिर्जा वो नून मीम राशद का रिश्तेदार था और मेरा भी उस्ताद था कॉलेज में जी एम डीन मिर्जा कट्टर कट्टर कैबुनिस्ट।, कैबुनिस्ट तो जो फैज साहब को सजा हुई मैं नहीं जानता कि वो जायज थी या ना जायज थी ये तारीख फैसला लेकिन उसके फवायद उनकी नस्लों ने बहुत उठाए ये ये नतीजा हुआ ये के बार बार की अतात का नतीजा है। हाँ उसके बाद फैज साहब तो खुद लिखते हैं कि जब शाम होती तो जो जेलर था वो कहता जाओ यार फिल्म शिल्म देख के आ जाओ और रात को फिर वापस आ जाना इन्होंने तो जेल में एक अयाशी की जिंदगी गुजारी है फैज अवंदैज ने इससे इससे फैज की अजमत में कमी नहीं आएगी इजाफा होगा नहीं ये इरेलीवेंट है उसकी शायरी से उसकी शायरी को आप बड़ा बड़ी शायरी समझते हैं। यकीनन बहुत बड़ी शायरी है अभी तो आप कह रहे थे कि राशिद के आगे फैज कुछ भी नहीं है जो फैज़ ने आपको इमेज दिए उसके अंदर भी मैजिकल रियलिज्म है फैज ने बोलना सिखाया आपको वो कहता है है बहुत आसान सा शेर वो जा रहा है कोई गमे गुज वो जा रहा है कोई शबे गम गुजार वो जा रहा है कोई शबे गम गुजार के आपके जेन में एक इमेज आ जाता है आपके जेन में हीरा मंडी आ जाती है आपके जेन में वो एक इंसान आ जाता है जो सब कुछ हार के जा रहा है बहुत इमेज आते हैं जैसे सादत हसन मंटो के यहाँ बड़े से इमेज़ आ जाते हैं तो फैज़ अहमद फैज़ ने बड़े इमेज़ दिए हाँ और जो उनकी सबसे बड़ी खूबी है वो ये है कि क्लासिकियत के साथ उनका एक जुड़त फैज प्रो इस्टमेंट थे एंटी एंटीबलिट थे ही वाज एंटी हाउ उन्होंने कभी फौज के लिए नजम नहीं ली आपका तो बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका फैज़ प्रो इस्टिशमेंट थे या एंटी एंटीबलिशमेंट इस सवाल का जवाब अभी ढूंढना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि उनकी बेटियां फैज़ के नाम पे जो फैज़ फेस्टिवल करवा रही हैं जिसको वो लिबर और दीगर इंसानी तो साथ और इंसानी नज़रियात के साथ जोड़ रही हैं यकीन उसमें अभी बहुत से खिला हैं लेकिन देखने की ज़रूरत यह है कि फैज़ ने जिस इंसानी काडरे के लिए लड़ाई लड़ी वो आज भी भूखा सूखता है उसकी औलाद आज भी खून थूकती है वो बच्चे आज भी रिक्शों में पैदा होते हैं वो नस्लें आज भी झुगियों में एक साफ पानी के शफाफ़ कतरे के लिए एक उम्मीद लिए हुए जंग लड़ते हुए मर जाती हैं यकीन फैज़ की औलाद को इससे क्या लगे कि उन्हें फैज साहब ने बहुत ही इलीट क्लास में पहुंचा दिया है अपना ख्याल रखिएगा खुदाफ़